सही गाइस, अभी टाइपिंग टेस्ट दे रहा था मैं, तो मेरी एक्यूरेसी है 94.83 और वर्ड पर मिनट है 31.98। मैं आपको दिखाता हूँ अभी मेरा। आज फर्स्ट डे था तो धीरे धीरे इम्प्रूव करेंगे, इसमें भी टाइम है, तो डेली 10 मिनट 5 मिनट 15 मिनट ऐसे करते करते इम्प्रूव हो ही जाएगा। और सो यही है। और आप लोगों का तैयारी कैसे चल रही है मेंस की, और जिनका नहीं हुआ उनका प्री के लिए वो लोग तैयारी करेंगे। सो इस बार चांसेस अच्छे हैं, हो जाएगा।